कहानी है दो बेवकूफ़ दोस्तों की, ये कारनामा स्टार्ट हो गया। अब देख के तो कर गाड़ी देख के तो चला, सारा तरबूज बेकार कर दिया, सारा पैसा वेस्ट हो गया। ये फेंका, देख के फेंक भाई, देख के फेंक, जल्दी से चलाना लकड़ी। तुम्हें डर नहीं लगता ऊपर थोड़ी? कितनी चोट, जोर से लग गया चोट, देख के कर। ए जल्दी से छलांग मार। मुझे पकड़ रहा है क्या? मछली पकड़ने आया तो जोर से दम लगा के सारा दांत तो नीचे गिर गया। बहुत मालिक डांटेंगे हमें, ये अच्छा से कर, मालिक से मार खिलवाया आज तुम। अच्छा जल्दी काम करो, जल्दी खोदो गड्ढा। अबे देख के तो कर साले, उधर देख, टोक दिया तुमने एक आदमी को। आज तो खैर नहीं हमारे, भागो।